હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ ઓપન ફોર ઓલ ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દી નિસ્વાધ્યન પોથી નો પાઠ બે એક જગત એક લોકના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની સમજ મેળવશું તો ચાલો શીખીએ પાઠ બે એક જગત એક લોકના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની સમાજ प्रश्न क्रम एक सही विकल्प सुनकर खाने में सही का निशान कीजिए विकल्पों ने समझ लाइए एक कवि किसको हमारा धर्म मानते हैं मानवता समता विश्व शांति के निशीन साचो जवाब समता आज अगला खाना में सही करीश सवाल बे सभी मनुष्य हिल मिलकर किसका निशान लहराएंगे एकता समानता विश्व शांति के सुख की भावना जवाब विश्व शांति सवाल तरण राग शब्द का समानार्थी शब्द पहचानिए गीत चार मान शब्द का विलोम शब्द पहचानिए अपमान पाँच गलत जोड़ पहचानिए दिया अंधेरा गलत जोड़ छे छदिन घर घर में क्या गूंज रहा है मधुर गान सात इस काव्य में कवि किस विचार को श्रेष्ठ मानते हैं विश्व बंधुत्व को प्रश्न बे निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करके वाक्य लिखिए अह शब्दों उपयोग कर वाक्य लिखिए सूर्य सूर्य काफी चमक रहा है अस्थि अस्थियों का गंगा में विसर्जन किया जाता है प्राण चूहा बिल्ली को देखकर प्राण बचा कर भागा हर्ष आपको देखकर हमें बहुत हर्ष हुआ प्रश्न त्रण अ प्रश्न के उत्तर लिखिए हमारा धर्म क्या होना चाहिए सबकी प्रगति हो सबको न्याय मिले और मानवता की रक्षा हो यही हमारा धर्म होना चाहिए बे एक रक्त का अर्थ समझाइए मनुष्य चाहे किसी भी देश जाति और धर्म का हो उसके रक्त का रंग लाल ही होता है रक्त के रंग की समानता से साबित होता है कि पूरी मनुष्य जाति एक है भले ही हमारे रूप रंग भिन्न हो पर भीतर से हम सब एक है तरण प्रकृति के तत्वों की सूची बनाइए इस काव्य में प्रकृति के तत्व चंद्रमा सूर्य भूमि आकाश हवा और पानी है चार आप इस काव्य को और कौन कौन से शीर्षक देना चाहेंगे हम इसके अलावा काव्य को एक शीर्षक देना चाहेंगे एक विश्व एक धरा तथा हम सब विश्व बंधु प्रश्न क्रम त्रैण ब प्रश्न के उत्तर लिखिए सवाल एक काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोग ऐसा क्यों रखा गया है जवाब पूरे विश्व को एक ही सूर्य प्रकाश देता है विश्व में एक ही हवा चल रही है और पानी भी एक ही है सबके जीवन में सुख और दुख समान है सभी मनुष्यों का शरीर मांस और हड्डियों से बना है इस तरह कवि ने पूरे विश्व की एकता सिद्ध की है इसलिए इस काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोक रखा गया है वे सभी नदियाँ अलग अलग है फिर भी कवि क्यों कहते हैं कि एक ही पानी सभी नदियों के पानी की वैज्ञानिक संरचना एक जैसी है सभी नदियों के पानी का मनुष्य के लिए समान उपयोग है इसलिए कवि अलग, अलग अलग नदियों के पानी को एक ही पानी कहते हैं प्रश्न क्रम चार भावार्थ के संदर्भ में पंक्तियाँ लिखिए अही भावार्थ आप जेना संदर्भ में काव्य पंक्ति लिखवा है एक जीवन एक सुख दुख की कहानी है जीवन है सुख दुख की एक कहानी बे हम हर्षोल्लास के साथ आनंद के गीत गाते हैं हर्ष भरे गाये हम राग सुहाने तरण हर एक मनुष्य का रक्त एक समान है हर एक देह एक रक्त चार सभी राष्ट्रों में एकता का भाव होना हमारा कर्तव्य है राष्ट्रों में एक्य यही कर्म हमारा इन सभी की धरती माता एक ही है एक चंद्र एक सूर्य एक भूमि आसमान प्रश्न चार ब काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए एक राष्ट्रों में एक्य यही कर्म हमारा प्रगति न्याय मानवता धर्म हमारा आ काव्य पंक्ति भावार्थ लिखीशू संसार के सभी राष्ट्रों में एकता का भाव लाना ही हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है हम सब मिलकर प्रगति करें सबके साथ न्याय हो मानवता की रक्षा हो यही हमारा धर्म बने वे हर्ष परे गाए हम राग सुहाने समता और ममता के गीत तराने हम आनंदित होकर सुंदर राग छेड़े हम समानता और पारस्परिक प्रेम के गीत गाए प्रश्न पाँच अ વલમ્બ અર્થ વાત શબ્દો કે જોડે બનાઈએ ઔર ઉદાહરણ અનુસાર વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે એક ભૂમિ જમીન સૂર્ય વિરોધી દિનકર તેજ પ્રકાશ રક્ત લહુ જગ દુનિયા તરાના ગીત તિમિર અંધકાર प्रश्न क्रम पांच ब प्रश्न अ में दिए गए समानार्थी शब्दों में से किन्हीं पांच शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए एक राजा ने ब्राह्मण को जमीन दान में दी बे चारों ओर अंधकार फैला हुआ था त्रण सूर्य का प्रकाश चारों ओर फैलता है चार पहला परिचय दुनिया से करवाया जिसने वो है मेरी माँ पांच मुझे गीत गाना पसंद है પ્રશ્ન પાંચ ક વંબ અર્થ વાળે શબ્દો કે જોડે બનાઈએ ઓર ઉદાહરણ અનુસાર વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે અહીં ગોળાકારમાં શબ્દો આપેલા છે વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ બનાવવાના છે દિન તો રાત સુખ દુઃખ મૃત્યુ જીવન સ્વામી દાસ ધરતી ગગન ઉન્નતિ અવનતિ ઉદાહરણ છે દિન સૂરજ ઉજાલા દેતા હૈ રાત ચંદ્ર શીતલતા દેતા હૈ अभी रीते विरुद्धार्थी बने शब्दों वाक्य बनावाना पेलु सुख में सब साथ होते है दुख में कोई साथ नहीं देता मृत्यु सबकी निश्चित है जीवन अमूल्य है त्रैण स्वामी के जीवन में मुश्किलें होती है दास स्वामी की रक्षा करता है धरती पर पत्थर पड़े थे गगन में पक्षी उड़ रहे हैं देश की उन्नति हो रही है बुरे काम करने से हमारी अवनति होती है प्रश्न छ रिक्त स्थानों की पूर्ति करके शब्द बनाइए अब्द बनावाना सागर, गागर मगर नागर जेठानी देवरानी सेठानी नौकरानी पढ़कर सुनकर चोकर, खाकर सुंदरता मधुरता उदारता वीरता ખાતા ભારત છાતા સોના પ્રશ્ન સાત દે ગયે ચોરસ મેસે ઉદાહરણ કે અનુસાર સંજ્ઞા શબ્દ બનાવીએ ઓર વાક્ય વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે અહીં ચોરસમાં ઉદાહરણના અનુસારે સંજ્ઞા શબ્દ બનાવવાનો છે ત્યારબાદ તેનો વાક્ય પ્રયોગ લખીશું જે ફૂલ યહ ફૂલ સુંદર હૈ કમલ તાલાબ મેલ ખીલે હે સાગર सागर की शोभा दर्शनीय है भारत भारत विशाल देश है हिमालय हिमालय सबसे ऊंचा पर्वत है आरती शाम को मंदिर में आरती होती है गुलाब बगीचे में गुलाब के फूल खिले हैं। प्रश्न आठ चित्र देखकर उसके बारे में आठ दस वाक्य लिखिए चित्र जो है तेना विषे आठ दस वाक्य लिखवाना चे અહીં એક ગામડાનું ચિત્ર આપેલું છે. યહ ચિત્ર ગામ કા હૈ. ચિત્ર મેં કઈ સારે લોગ દેખાઈ દે રહે હૈ. ચિત્ર મેં એક બેલ ગાડી દેખાઈ દે રહી હૈ. ચિત્ર મેં બેલ ગાડી પર એક આદમી બેઠા હોવા દેખાઈ દે રહા હૈ. દો પનિહારી પાની લેકર જા રહી હૈ. વહા પર એક મોર ચલ રહા હૈ. વહ એક પેડ કે નીચે એક આદમી બેઠા હોવા હૈ. દૂર કહીં એક પનિહારી પાની ભરને જા રહી હૈ. प्रश्न नौ सही जोड़ मिलाइए पूर्ण विराम सात अल्प विराम प्रश्नवाचक चिन्ह पांच विस्मयाद्वी बोधक चिन्ह आठ योजक एक निर्देशक नौ कष्टक त्राउंड ઇકરહા એટલે કે અવતરણ ચિહ્ન ચાર દુહરા એટલે કે અવતરણ ચિહ્ન બે આ વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર અને ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો